मध्य रेल के समस्तीपुर मंडल में मुख्य रेल संरक्षा आयुक्त ने निरीक्षण के उपरांत कोसी क्षेत्र के चिर प्रतीक्षित महत्वपूर्ण सरायगढ़ राधोपुर रेलखंड का विधिवत निरीक्षण किया। मुख्य रेल संरक्षा आयुक्त शैलेश कुमार पाठक ने निरीक्षण के बाद यहां कोसी के महत्वपूर्ण सरायगढ़ राघोपुर रेलखंड और अटल कोसी महासेतु पर नियमित रेल परिचालन की बतौर स्वीकृति प्रदान कर दी है। सरायगढ़ राधोपुर 11 किलोमीटर लंबी रेल लाइन है। यह रेलखंड सहरसा सरायगढ़ फारबिसगंज अमान परिवर्तन का एक भाग है। मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने आज बिहार 99 इंडिया न्यूज को बताया कि रेल संरक्षा आयुक्त ने सरायगढ़ राघोपुर रेलखंड पर 110 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से स्पीड ट्रायल किया गया था। वहीं अटल कोसी महासेतु पर 80 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड ट्रायल के बाद रेल परिचालन की स्वीकृति दी गई। निर्मली से सरायगढ़ तक वर्तमान में दरभंगा, समस्तीपुर, खगड़िया, मानसी, सहरसा होते हुए लगभग 298 किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती थी, मगर इस रेल पुल के परिचालन से यह दूरी महज 22 किलोमीटर सिमट कर रह जाएगी। बिहार से ब्यूरो प्रमुख पवन कुमार झा आजाद की खास रिपोर्ट।